Lead Gate YouTube channel. Friends, let's crack Gate and ESA with India's largest learning platform. Get plus subscription and access unlimited live and recorded courses from India's top educators. Friends, this is a brief introduction about me. I graduated from YMC University of Science and Technology, Faridabad, currently pursuing M.Tech from IIT Bombay. I had cleared Gate with all India rank C77, ex-faculty Diwani IAS and Gate Point, and I had more than 1 year of online teaching experience. Friends, you can download Unacademy's learning app. Lot of advantages you will be getting if you download Unacademy's learning app. Like, what advantages you will be getting? You will be getting daily live classes here. If you download Unacademy's learning app, all these live classes are completely free of cost. You can access by downloading Unacademy's learning app. And there are different live tests and quizzes which are conducted on special classes that are also completely free of cost. Apart from that, there are some extra advantages of Unacademy app, like you will be getting unlimited access of live and recorded courses. All these advantages you will be getting, friends, if you download Unacademy's learning app. Apart from that, there are different new batches that are launched on Unacademy. You can enroll in any of the batch. You will be studying from India's top educators. If you enroll in any of the batch, you will be getting a lot of advantages, like daily live classes you will be getting, live tests and quizzes, your course will be completed in a proper organized way, and you will be having unlimited access of live and recorded courses. All these advantages you will be getting if you enroll in our plus plan. Apart from that, there is one more plan, that is Iconic plan. In the Iconic plan, you will be getting a personal coach. Personal coach will be guiding you throughout your exam preparation, and you will be getting a mains question answer practice sessions. Question answer practice sessions for mains, and apart from that, all the benefits of plus plan you will be getting here also. So these are the advantages of Iconic subscription. In the here, there are two plans which are available. One is plus and Iconic plan. These are the features of plus as well as Iconic plan. Like, you will be studying from best educators, live classes, your course will be completed in a proper organized way, and in the Iconic you will be getting personal coach, study planner, already prepared study material. All these are the advantages of Iconic plan. These are the plans which are available on Unacademy Plus. Like, you can enroll in any of the short term as well as long term plan. You can use this code while you enroll in Unacademy Plus. You can message me on Telegram, and you can message me on Unacademy app while you enroll on Unacademy Plus. You can use this code while you enroll in Unacademy Iconic plan. There are two plans which are available. Apart from that, you can participate in Unacademy Combat. It is very frequently conducted. Next Unacademy Combat is on 25th of April. It means your next Sunday. You can enroll in the Unacademy Combat. Your enrollment is completely free of cost. The Unacademy Combat registration link is given in the video description box. You can register, that is free of cost. If you register, invite code will be asked to you. That invite code that you can remember, that you can use this invite code while you enroll for your Unacademy Combat. If you enroll, it is your 60 minute test and your amazing, your gate questions you will be getting. And you will be getting detailed video solutions of Combat as well. These are the top rankers who already got benefited by Unacademy Combat. And you can, so next Combat will be on 25th, so next Sunday, timing will be over 11 a.m. Aaj ka jo hamara session rehne wala hai, dosto, in this session, we will be discussing theory of machines questions, and all these theory of machines questions are very helpful for your upcoming PSU exams. आज का जो हमारा ये सेशन रहने वाला है, इन दिस सेशन वी विल बी डिस्कसिंग लॉट ऑफ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस व्हिच आर ऑलरेडी आस्क्ड इन योर प्रीवियस ईयर पीएसयूज, और कंप्लीट थ्योरी ऑफ मशीन्स का आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा विद द हेल्प ऑफ दीज क्वेश्चंस चलेगा. तो सारे क्वेश्चंस हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं, और विद द हेल्प ऑफ टाइमर वी विल बी डिस्कसिंग. सो दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन. चलिए, तो कंप्लीट थ्योरी ऑफ मशीन्स का आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा विद द हेल्प ऑफ दीज हाइलाइटेड क्वेश्चन. सो दीज आर योर मोस्ट हाइलाइटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ पीएसयूज विच आर ऑलरेडी आस्क्ड इन योर प्रीवियस ईयर पेपर्स. सो दैट क्वेश्चन वी विल बी डिस्कसिंग विद द हेल्प ऑफ दीज क्वेश्चन. वी विल बी रिवाइजिंग कंप्लीट थ्योरी ऑफ मशीन्स.
जो भी आपका आंसर आता है यू विल बी गेटिंग द एक्सप्लेनेशन ऑल्सो। चलिए तो यहाँ पे नंबर ऑफ लिंक्स आपको गिवन है, सारा डेटा गिवन है। चलिए चलिए, सभी लोगों का आंसर ए आ रहा है दोस्तों। ग्रेट डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको यहाँ पे पूछा हुआ है, डिग्री ऑफ क्विक रिवीजन हो जाएगा सारे कॉन्सेप्ट्स का विद इन वेरी लेस टाइम। चलिए सभी का आंसर ए आ रहा है। तो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो कॉन्सेप्ट है दैट इज 3 × L-1 − 2J − H। जो गर्बर्स क्राइटेरिया होता है उन्होंने क्या बोला दोस्तों कि ये हायर पेयर क्या होगा, जीरो होगा। चलिए सिक्स लिंक है, सिक्स लोअर पेयर है और यहाँ पे टू हायर पेयर है। चलिए तो डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाल लेते हैं, सारा डेटा गिवन ही है, 3 × 6 − 1 − 2 × 6 − 2। तो हायर पेयर वगैरह सारा दे रखा है ना। चलिए तो आंसर आ गया मेरे पास 1। तो सभी का ही आंसर क्लियर है, हाँ पहला ही क्वेश्चन है। चलिए ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो कुछ बैक इक्वेशन लगा देना, आपको कुछ भी नहीं है इसमें By applying Kushbak equation, you will be getting your correct answer. Yes, great. चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपका लास्ट क्वेश्चन मुझे लग रहा है सभी को फंडा क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। इन अवर लास्ट क्वेश्चन हमने Kushbak equation से सॉल्व कर लिया था, डिग्री ऑफ फ्रीडम दैट इज 3 × L−1 − 2J − H। उससे रेलिवेंट यदि आपको गर्बर्स का क्राइटेरिया पूछता है तो यहाँ पे आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम गर्बर्स रिलेशन में डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 हो जाता है, हायर पेयर आपका 0 हो जाता है। इसी इक्वेशन से हम यदि गर्बर साहब का भी फंडा निकाल लेंगे तो हमारा आ जाएगा 3 × L−1 − 2J = 0। सो दिस इज योर गर्बर्स रिलेशन। चलेगा सभी को, देखिएगा यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप का एग्जैक्ट स्ट्रेट लाइन मोशन और आपका इन एग्जैक्ट स्ट्रेट लाइन मोशन दो टाइप के, ये सारे प्रीवियस ईयर के ऑब्जेक्टिव है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्विक रिवीजन हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पे ये जो आपका वॉट मैकेनिज्म है, ग्रास ऑपर है, रॉबर्ट है, चलिए ये वाले आपके क्या है, इन एग्जैक्ट स्ट्रेट लाइन मोशन है। वॉट सभी लोग बता रहे, नहीं वॉट वाले गलत है, वॉट इज योर इन एग्जैक्ट। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज योर पिकोलियर मैकेनिज्म। चलिए जो वॉट मैकेनिज्म है, ग्रास ऑपर है, दीज आर योवर अप्रोक्सीमेटेड स्ट्रेट लाइन, नॉट एग्जैक्ट स्ट्रेट लाइन। चलिए चलिए दीज आर योर रॉबर्ट मैकेनिज्म, तो ये वाले सारे क्या हैं, दीज आर योवर अप्रोक्सीमेटेड स्ट्रेट लाइन नॉट एग्जैक्ट। तो ये सारा आपको यहां से पता चल जाएगा कि क्या क्या याद रखना है, तो इससे आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव बन जाता है। तो इसलिए यू हैव टू रिमेंबर इसका ये सारे कि कौन कौन से आपके अप्रोक्सीमेटेड स्ट्रेट लाइन है और कौन कौन से एग्जैक्ट है। इसका करेक्ट आंसर होने वाला है डी, डी वाले बिल्कुल सही है। तो सारे इंपॉर्टेंट जो भी प्रीवियस ईयर में पीएसयूज के क्वेश्चंस है, प्रीवियस ईयर पीवाईक्यूज जो भी पीएसयूज में आज थ्योरी ऑफ मशीन्स के पूछे गए हैं, दैट वी विल बी रिवाइजिंग कंप्लीट PSU's objective, right? And with the help of these PSU's objective, you can revise theory of machines. चलिए जो भी फ्रेंड्स लाइव देख रहे हैं वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वी विल बी क्विकली रिवाइजिंग कंप्लीट थ्योरी ऑफ मशीन्स टूडे विद द हेल्प ऑफ दीज क्वेश्चंस। चलिए सी आंसर आया, राजू जी का आ गया, मोहित बहुत बढ़िया ग्रेट। तो जो भी लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, 19 लोग लाइव हैं लेकिन लाइक हमारे अभी तक 8 लाइक हुए हैं केवल, तो सभी लोग लाइक पहुंचा दीजिए जल्दी से। चलिए अर्षित का आंसर आ गया, हाँ तो देखो रेशियो ऑफ टाइम ऑफ कटिंग टाइम टू योर रिटर्न टाइम ये पूछे, तो कटिंग टाइम टू द रिटर्न टाइम का यहाँ पे आपको पता ही है बीटा अपॉन एल्फा, इस तरीके से होता है ना, स्लॉटेड लीवर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म है यहाँ पे। चलिएगा ग्रेट, इस तरीके से ये हमारा स्लॉटेड बार है और ये मान लेता हूं दोस्तों ये हमारा स्लाइडर है और ये हमारा क्रैंक है। तो जब ये आपस में दोस्तों
इस तरीके से हमारा ये जब परपेंडिकुलर होगा तो इतना जो एंगल होगा, दिस इज योर एंगल ड्यूरिंग रिटर्न स्ट्रोक, दिस इज एंगल ड्यूरिंग रिटर्न स्ट्रोक, और ये जो ऊपर वाला जो एंगल है दिस इज योर अल्फा। अल्फा दोस्तों हमारा एंगल किस में है? कटिंग स्ट्रोक में। और बीटा हमारा एंगल किस में है दोस्तों? सॉरी 1 मिनट, ये हमारा रिटर्न स्ट्रोक में हो जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अभी देखिएगा ये दोनों एंगल्स के निकालेंगे कैसे, हाउ वी आर गोइंग टू फाइंड आउट दीज एंगल्स। देखो ये हमारे पास ये वाला जो एंगल है मेरा, दिस इज योर एंगल ड्यूरिंग कटिंग स्ट्रोक, और कटिंग स्ट्रोक में हमारा एंगल होगा ये ऊपर वाला, तो दिस इज योर बीटा, दिस इज योर एल्फा। चलिए एल्फा हमारा रिटर्न स्ट्रोक का एंगल है, इतना फंडा सभी को क्लियर हो गया। अभी देखिएगा ये एंगल निकालेंगे कैसे, ये वाला हमारा 150 mm क्या है, क्रैंक का लेंथ है, सो दिस लेंथ इज 150। उसके अलावा यहाँ पे जो क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म है, यहाँ पे कनेक्टिंग रॉड फिक्स होता है ना, तो डिस्टेंस बिटवीन योर क्रैंक रोटेशन एंड योर स्लॉटेड बार लिवर, ये आपका 300, तो दिस इज योर 300। तो यहां से ये वाला आधा एंगल आ जाएगा, सो कॉस ऑफ एल्फा वाई टू आप निकाल सकते हो, दैट इज इक्वल्स टू 150/300। सो यहां से आपके पास जब एल्फा बाई टू का वैल्यू दोस्तों आ जाएगा आपके पास 60 डिग्री, तो एल्फा का वैल्यू 120 डिग्री। जब एल्फा 120 डिग्री तो बीटा माइनस एल्फा, आपको ये सभी को पता है एल्फा प्लस बीटा आपका होगा दैट वुड बी 360 डिग्री, तो यहां से बीटा हो जाएगा 240। तो जब आप क्विक रिटर्न रेशियो निकालोगे 240/120 यू विल बी गेटिंग सी। चलिए ऑफ कंटिन्यू विल यू कंटिन्यू टेस्ट सीरीज स्टिल स्पेशल, हाँ हाँ चलेगा ना, कंटिन्यू चल रहा है उसमें हमारा टेस्ट सीरीज, रुका कब, डेली चलेगा ना, और टाइमिंग भी आपको बताया हुआ है 11 AM 4 PM डेली चल रहा है, कल भी आपके बहुत सारे सेशन है। चलिए टेस्ट सीरीज विल बी कंटिन्यू। तो ये क्वेश्चन सभी को क्लियर हुआ होगा आई होप, इसको भी क्लियर नहीं है आप लाइव चैट में पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आई हैव एक्सप्लेन द प्रीवियस प्रॉब्लम और वो इंपॉर्टेंट था इसलिए हमने डिस्कस किया। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, बहुत कम लाइक है अभी, केवल 11 लोगों ने लाइक किया, 18 लोग लाइक लाइव देख रहे हैं। चलिए ये सभी आप मतलब आते ही जैसे ही आप आए तो लाइक पे तो क्लिक जरूर कर देना है, राइट, जस्ट लाइक एंड शेयर, ये तो आपका रिचुअल बन जाना चाहिए अभी तक, मतलब हैबिट हो जानी चाहिए अभी तक। तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज योर हायर पेयर, सभी को पता है हायर पेयर में आपका या तो पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है या फिर आपका लाइन कॉन्टेक्ट होता है, बस आप ये देख लीजिएगा जो भी आपका यहाँ पे पेयर बन रहा है वहां पे कहाँ पॉइंट कॉन्टेक्ट है कहाँ पे लाइन कॉन्टेक्ट है। चलिएगा हाइयर पेयर, रैपिंग पेयर, चलिए बेल्ट एंड पुली, टर्निंग पेयर, स्क्रू पेयर, स्लाइडिंग पेयर। चलिए तो यहाँ पे आप जब देखेंगे दोस्तों बेल्ट एंड पुली में, तो बेल्ट एंड पुली में लाइन कॉन्टेक्ट होगा ना, तो जब भी लाइन कॉन्टेक्ट होगा या फिर आपका पॉइंट कॉन्टेक्ट होगा तो आपका यहाँ पे क्या होगा, हाइयर पेयर होगा। चलिए ऑप्शन ए करेक्ट है, नहीं कुछ लोग बी बता रहे, नहीं टर्निंग पेयर आपका लोअर पेयर होता है, ये बात ध्यान रखिए। आप इतना तो पढ़ते हो जब आप डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालते हो दो लिंक के बीच में, ये जो टर्निंग पेयर होता है तो ये तो हम लोअर पेयर में लिखते हैं ना, दिस इज लोअर पेयर। चलेगा सभी को फंडा क्लियर होना चाहिए, अन अकाडमी पर ही क्लास ले लीजिए, उसमें ज्यादा लाइव होते नहीं, यूट्यूब पर अभी दोनों पे लेते हैं, अन अकाडमी पे हम टेस्ट रख लेते हैं, यहाँ पे भी यूट्यूब पे भी जरूरी है। चलेगा हाँ, तो सभी को फंडा क्लियर है, ऑप्शन ए करेक्ट है। सरफेस कांटेक्ट होगा, हाँ किस में, सरफेस कांटेक्ट यहाँ पे, जहां पे भी सरफेस कांटेक्ट होगा वहां पे लोअर पेयर होगा, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे देखिएगा बेल्ट एंड पुली वाला होगा, यू विल बी हैविंग लाइन कांटेक्ट, राइट। तो अगला देखिएगा यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला भी अच्छा है, दिस इज ऑल्सो वेरी गुड क्वेश्चन, सारा जो भी प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वो सारे हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे वन बाय वन।
चलिए, लिंक आपको गिवन है, स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म का, वेलोसिटी एंड का वेलोसिटी गिवन है, चलिए, और आपको एंगुलर वेलोसिटी लिंक का पूछा हुआ है। तो ये वाला हमारा लिंक है ई एफ, राइट, और ये जो लिंक का लेंथ है, इसका लेंथ हमें गिवन है, दिस इज 0.4 मीटर, और ई का जो वेलोसिटी है विद रिस्पेक्ट टू एफ, चलिए मतलब आप एफ के ऊपर बैठे हो, तो एफ के ऊपर बैठ के ई को देख रहे हो, तो ई को आपने देखा तो उसका वेलोसिटी नजर आया 4.9। वेलोसिटी ऑफ ई विद रिस्पेक्ट टू एफ दैट इज 4.9। आपको सभी को ही पता है दोस्तों, वेलोसिटी ऑफ ई विद रिस्पेक्ट टू एफ दैट इज नथिंग बट ई एफ इंटू ओमेगा। ये तो सभी लगा सकते हो ना, बेसिक फंडा, क्योंकि जब आप एफ के ऊपर बैठ के देखोगे इस ई को, तो जो ये आपका जो लिंक है दैट विल बी इन द प्योर रोटेशन। चलिए वी इक्वल टू आर ओमेगा लगा देंगे, तो 4.9 दैट इज द रिलेटिव वेलोसिटी डिवाइड बाई द लेंथ ऑफ लिंक 0.4, आई विल बी गेटिंग द वेलोस आई विल बी गेटिंग द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ दिस लिंक। चलिए तो आंसर आ जाएगा ना, सभी का ही फंडा क्लियर है दोस्तों, सी ऑप्शन सभी का आ रहा है, ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो बेसिक आपको विजुअलाइजेशन करना था, वी इक्वल टू आर ओमेगा मैंने लगाया है, लेकिन ये फील जरूर होना चाहिए आपको, जब तक फील नहीं होगा दोस्तों तब तक दूसरे क्वेश्चन में दिक्कत हो सकता है। तो जो हम यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इक्वेशन लिखा है, यू मस्ट बी एबल टू फील दिस इक्वेशन कि हाँ ऐसा होगा। चलिए अगला देख लेते हैं, चलिए डबल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म। तो डबल स्लाइडर का आप तो पढ़ते हो ना, यहाँ पे इन्वर्जन भी आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा डबल स्लाइडर में, तो यहाँ पे दो दो स्लाइडर लेके बैठे हो, तो यहाँ पे देखिएगा, और किसी पर्टिकुलर पॉइंट आप सिलेक्ट करते हो लिंक के ऊपर, तो वो उसका पाथ बता देना कैसा होगा। यस, दोनों स्लाइडर है, और यहाँ पे दिस इज द लिंक ज्वाइनिंग बोथ द स्लाइडर्स। तो कोई भी पॉइंट यदि आप इस लिंक के ऊपर सिलेक्ट करोगे, तो इसका जो पाथ होगा दैट विल बी व्हाट, दिस पाथ विल बी ओवर इलेप्टिकल पाथ। सभी को पता है यहाँ पे इक्वेशन लिखते हो ना, एक्स स्क्वायर अपॉन ए पी स्क्वायर इलेप्टिकल ट्रायंगल में, दैट इज योवर वाई स्क्वायर। 1 मिनट, वाई स्क्वायर अपॉन बी पी स्क्वायर दैट विल बी इक्वल्स टू योवर 1। तो इलिप्स का इक्वेशन होगा, आंसर आ जाएगा, इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर होगा तो दैट विल बी ओवर इलिप्टिकल, तो बी सी हो जाएगा। तो सभी को ही फंडा क्लियर है दोस्तों, वी हैव ऑलरेडी डन पॉइंट पोजीशन ग्रेट डिपेंड्स ऑन पोजीशन, मिड पॉइंट पे होता तो आपका सर्कल होता, राइट। चलिए अगला देख लेते हैं वन बाय वन, सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी पीएसयू में ऑलरेडी आ चुके हैं वो हम कवर कर लेंगे जल्दी से। चलिए आपको ये बताना है कि कौन सा दोस्तों जो गवर्नर है दैट इज यूज्ड इन ग्रामोफोन्स, कौन सा गवर्नर यूज होता है ग्रामोफोन में, ये बताना है सभी को। चलिए यहाँ पे फंडा सभी को क्लियर है, तो ग्रामोफोन में जो हमारा यूज होता है गवर्नर दैट इज योर पिकरिंग गवर्नर, राइट। तो ये सभी को टाइप्स ऑफ गवर्नर में यहाँ पे बोला हुआ ना, ग्रामोफोन में एडजस्टिंग द स्पीड ऑफ द टर्न टेबल, तो कौन सा गवर्नर यूज होगा टू गवर्न और टू एडजस्ट द स्पीड ऑफ द टर्निंग टेबल, सो दैट आंसर विल बी सी, सभी का करेक्ट है, नहीं नहीं सी वाले एब्सोल्युटली करेक्ट है।
पिकरिंग गवर्नर, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आपने ऑलरेडी पढ़ा भी होगा। चलिए इन्वर्जन के रिगार्डिंग आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है यहाँ पे, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग इन्वर्जन। हाँ पिकरिंग वाले बिल्कुल सही थे, ग्रेट। चलिए बहुत लोग बी बता रहे हैं, ग्रेट। सुतोष जी ए बता रहे हैं। चलिए यहां पे देखिए, यहां पे जो हम फिक्स कर रहे हैं, वी आर फिक्सिंग द डिफरेंट लिंक। अब जैसे ही हम डिफरेंट लिंक को फिक्स करेंगे तो हमारे पास अलग अलग इन्वर्जन जाएंगे। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, राइट। पहले स्टेटमेंट में बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है, राइट। उसके बाद हमने अगला देखा कि इट इज यूज टू ऑब्टेन योर डिफरेंट मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग डिफरेंट मैकेनिज्म बाय फिक्सिंग सेम लिंक। नहीं नहीं, सेम लिंक को बार बार फिक्स नहीं करते हैं, अलग अलग जो भी मैकेनिज्म के लिंक है उनको फिक्स करते हैं, तो ये गलत है। सेम लिंक को बार बार फिक्स नहीं करेंगे, फायदा क्या होगा। चलिए द प्रोसेस ऑफ इन्वर्जन, द रिलेटिव मोशन ऑफ द लिंक ऑफ द मैकेनिज्म प्रोड्यूस्ड योर रिमेन्स अनचेंज। जब भी आपका रिलेटिव मोशन होगा लिंक्स के बीच में, That will be over unchanged. चलिए एग्जैक्ट मोशन चेंज हो जाएगा, रिलेटिव मोशन में प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ये स्टेटमेंट्स दोनों आपके करेक्ट हैं, तो हमारा हो जाएगा दैट इज ऑप्शन नंबर ए। चलिए डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं ऑफ दिस मैकेनिज्म। तो इसमें आपको जो फॉर्मूला है वो सही लगाना है, 3 × L-1 − 2J − H वाला। आराम से ऑब्जर्व करना है कितने लिंक है, कितने बाइनरी जॉइंट है, कितने हायर पेयर है और कितना रिडेंडेंट है, राइट। उसके बाद आंसर करना है। जीरो बता रहे हैं कुछ लोग, जीरो आ रहा है क्या? देखो नंबर ऑफ लिंक देख लेते हैं, ये वाला तो फिक्स लिंक है, इसको वन मान लेते हैं, ये वाला सेकंड लिंक मान लेते हैं, ये जो रोलर यहाँ पे घूम रहा है इसको थर्ड मान लेते हैं और ये वाला लिंक मान लेते हैं फोर्थ। तो नंबर ऑफ लिंक तो हमारे पास आ गए हैं चार। अब बाइनरी ज्वाइंट हमें देखना होगा यहाँ पे, हाउ मेनी बाइनरी ज्वाइंट आर देयर। देखो वन बाइनरी ज्वाइंट, सेकंड बाइनरी ज्वाइंट, उसके बाद यहाँ पे थर्ड बाइनरी ज्वाइंट। चलिए तो नंबर ऑफ बाइनरी ज्वाइंट ये ब्लू वाले कितने हो गए हमारे पास, थ्री हो गए। हायर पेयर देखो, जब ये वाला दोनों कॉन्टेक्ट में यहाँ पे पॉइंट कॉन्टेक्ट होगा ना, पॉइंट या फिर लाइन कॉन्टेक्ट होगा, तो यहाँ पे आपका जो हायर पेयर वन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये एक रिडंडेंट लिंक भी है, ये जो थर्ड वाला है यहाँ पे रिडंडेंट मोशन भी हो सकता है, तो दैट इज योअर वन। अब यदि आप इस सारे इक्वेशन को यहाँ पे ऐड करोगे, 3 × L-1, नंबर ऑफ लिंक हमारे पास चार है, बाइनरी जॉइंट हमारे पास थ्री है, हायर पेयर वन है, रिडेंडेंट वन है, तो 9 − 6 − 2 आपके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम आ रहा है वन। करेक्ट आंसर दोस्तों होने वाला है दैट इज सी, रोलर इंड्री। माइनस वन कहां से हो जाएगा, वन होगा ना। चलिए करेक्ट आंसर होने वाला है सी, मैंने प्रॉपर सॉल्व करके बता दिया आप लोगों को, अभी कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोग जॉइंट वगैरह लेने में गलती कर दी है, किसी ने लिंक वगैरह गलत ले लिया होगा। करेक्ट आंसर होने वाला है दैट इज सी, सभी को फंडा क्लियर है ना। ये वाला रिडंडेंट होगा ना, इसका मोशन
ये वाला जो है आपका दिस रोलर, यहाँ से इसकी वजह से रिडंडेंट मोशन होगा, मतलब यदि ये मोशन करता रहे तो इनपुट और आउटपुट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मान लो ये वाला आप इनपुट ले रहे हो, राइट, दिस इज इनपुट, और यहाँ पे आप आउटपुट ले रहे हो, तो इनपुट और आउटपुट के मोशन को विदाउट अफेक्टिंग इनपुट आउटपुट मोशन आपका यहाँ पे ये मोशन हो सकता, ये मोशन होता रहेगा, राइट। स्ट्रक्चर बता रहे, नहीं, एक्सप्लेन मैंने कर दिया, राइट। चलिए अगला देख लेते हैं। चलिए स्ट्रक्चर वाले बिल्कुल सही है, जो भी मैकेनिज्म होता है जहां पे 0 डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा दैट इज एब्सोल्युटली अ स्ट्रक्चर, सभी को फंडा क्लियर है। जहां पे डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 हो जाएगा दैट विल बी योर काइनामेटिक चेन, तो यहाँ पे आपका सी होता है, तो लेकिन यहाँ पे 0 डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा था, ऑप्शन बी जो होगा दैट इज करेक्ट। सभी लोगों ने आंसर ऑलरेडी बता दिया है, अमेजिंग। अगला देख लेते हैं, ये दोनों क्वेश्चन आई होप क्लियर है। अगला आई सेंटर से रिलेटेड क्वेश्चन है, वी विल बी सॉल्विंग, देखिए जो जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं आई यहाँ पे टॉम के, वो हम कवर कर लेने वाले हैं विद इन वेरी लेस टाइम। आई सेंटर का प्रॉब्लम है ऑफ अ बॉडी रोलिंग विद स्लाइडिंग ऑन अ स्टेशनरी कर्व्ड सरफेस, तो कोई भी कर्व सरफेस इस तरीके से है, दिस इज अ बॉडी दैट इज रोलिंग विद स्लाइडिंग, तो आई सेंटर आपको बताना है। देखिए जब भी यहां पे प्योर रोलिंग का केस होगा तो वहां पे आई सेंटर आपका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे लाई करेगा, लेकिन यहां पे आपका रोलिंग है विद स्लाइडिंग बोल रहे हैं, राइट, तो आई सेंटर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे लाई नहीं करेगा, क्योंकि आई सेंटर क्या होता है, उस पॉइंट के अबाउट पूरा बॉडी का प्योर रोटेशन होना चाहिए, लेकिन पॉइंट ऑफ कांटेक्ट तो स्लाइड कर रहा है, इसने साफ साफ बोला हुआ है विद स्लाइडिंग, तो यहां तो आई सेंटर नहीं होगा, तो कहाँ होगा, दैट इज ऑन द कॉमन नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे जब हम कॉमन नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, अलॉन्ग दैट कॉमन नॉर्मल एनी वेयर योर आई सेंटर विल लाई। चलिए तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जैसे यहाँ पे इसी तरीके से मैं फ्लैट सरफेस लूं, और यदि फ्लैट सरफेस लेंगे तो आपको अच्छा समझ आ जाएगा, जैसे यहाँ पे तो इसका आई सेंटर कहाँ होगा, यदि ये बॉडी स्लाइड कर रहा है तो इसका कॉमन नॉर्मल इस तरीके से होगा, तो इस अलोंग दिस कॉमन नॉर्मल, क्योंकि यहाँ पे आपका आई सेंटर लाई करेगा, इस लाइन के ऊपर कहीं भी लाई कर सकता है जब ये स्लाइड करता हुआ जा रहा है। तो यदि ये प्योर रोलिंग का केस होता है, इफ इट वुड बी अ प्योर रोलिंग, तो यहां पे पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे आपका आई सेंटर लाई करता, लेकिन अब नहीं लाई करेगा, अब कहां पे लाई करेगा, अलोंग द कॉमन नॉर्मल। कैसे निकालोगे, वो कैलकुलेशन करने का आपका आई सेंटर मेथड से आ जाएगा। चलिए ग्रेट, और ये सब हम ऑलरेडी मैकेनिक्स में भी अच्छे से कर चुके हैं, आज ही हमने कल ही हमने डिस्कस किया था रोलिंग का कॉन्सेप्ट, सभी को फंडा क्लियर ही होगा। चलेगा ऑप्शन सी करेक्ट है। तो सारे जो भी पीएसयू के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव हैं ऑलरेडी, जो कवर ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, वो सारे ऑब्जेक्टिव हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, दे आर इंपॉर्टेंट विद रिस्पेक्ट टू योर पीएसयू एग्जाम्स, राइट। सो द मैकेनिज्म दैट इज यूज्ड इन योर आईसी इंजन, कौन सा मैकेनिज्म यूज होता है आईसी इंजन में, ये बताना है आपको। तो ये तो हमारा पढ़ते हैं ना, आईसी इंजन का पूरा सिस्टम हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ये क्रैंक होगा, कनेक्टिंग रॉड होगा, राइट, ये यहाँ पे हमारा पिस्टन होगा, तो आईसी इंजन में हमारा यही होता है ना, पिस्टन के अंदर यहाँ पे हमारा फ्यूल बर्न होगा,
तो यहां पे आपका कंबसन होगा और उस कंबसन से आपका पावर प्रोड्यूस होगा, और यहां से पावर प्रोड्यूस होगा तो हमारा क्रैंक रोटेट करेगा। तो सभी को पता है यहां पे ये सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म साफ साफ दिख रहे हैं हमें। तो दिस इज योर मैकेनिज्म दैट इज यूज्ड इन योर आईसी इंजन। तो पूरा आईसी इंजन देखिए टॉम से आपका रिलेटेड है, तो मैकेनिज्म हमें पता होना चाहिए, क्वेश्चन अच्छे आ जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं इस पे, सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म पे, सारे इन्वर्जन इसके याद होने चाहिए आपको, सारे इन्वर्जन, वेटवर्थ वाला, क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म वाला, सारे इन ऑसिलेटिंग सिलेंडर आईसी इंजन मैकेनिज्म, चलिए वो सारे इंपॉर्टेंट हैड पंप वाला, चलिए तो ये इन्वर्जन ध्यान रखने हैं। चलिए अभी अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। तो जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव आ चुके हैं पीएसयूज में ऑलरेडी, वो सारे हम यहाँ पे कवर करने जा रहे हैं इन दिस सेशन फॉर थ्योरी ऑफ मशीन्स। चलिए ये वाला भी अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं आपके प्री क्वेश्चंस एग्जाम में। नहीं नहीं फिगर आप बना लीजिए ना, फिगर आप बना सकते हो, जैसे मैं बना देता हूँ यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। कि ये हमारे पास रॉड है, इसका लेंथ आपको 1 मीटर गिवन है देखो, और ये 60 डिग्री एंगल बना रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ। तो ये वाला 60 डिग्री एंगल बना दिया ना मैंने हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ देखो, और डाउनवर्ड वेलोसिटी पॉइंट ए का ये है, तो यहाँ पे मैं डाउनवर्ड वेलोसिटी बना दे रहा हूँ 1 मीटर पर सेकेंड। आपको ओमेगा बता देना है किसका, रॉड का। सभी को ही फंडा क्लियर है। देखिए ये वाला आई सेंटर का बहुत ही प्योर एप्लीकेशन है, हम ऑलरेडी इस टाइप के क्वेश्चन कर भी चुके हैं। तो जब भी आपको आई सेंटर निकालना होगा तो यहां पे देखिए, जब मैं ये कॉमन नॉर्मल ड्रॉ कर रहा हूं यहां पे, दिस इज योर आई सेंटर ऑफ दिस रॉड, इंस्टेंटेनियस सेंटर यहां पे होगा। और आप सभी को पता है कि जैसे ही आपको आई सेंटर मिल जाएगा तो आई सेंटर के अबाउट तो लिंक का आपको प्योर रोटेशन नजर आना है। तो आप जब आई सेंटर पे बैठ के ए को देखोगे तो आपको वी ए क्या नजर आएगा, दैट विल बी इक्वल टू ये वाला लेंथ एक्स मान लेता हूं, तो दैट इज एक्स इंटू ओमेगा ऑफ दिस लिंक। चलिए वी ए का वैल्यू गिवन है 1 मीटर पर सेकेंड, एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे, ओमेगा पूछा है, एक्स का वैल्यू यहां पे कितना होगा 1 मीटर ये है, तो ये वाला 1 cos 60, तो दैट इज 1/2, सो 1 इक्वल्स टू 1/2 इनटू ओमेगा। सभी का आंसर आ गया ओमेगा, दैट विल बी ए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, सभी लोगों का आंसर आ चुका ऑलरेडी, ग्रेट। जिसको भी नहीं समझ आया आप लोग पूछ सकते हो, इसमें वैसे भी बहुत सारी वैरायटी क्वेश्चन बन सकते हैं इस कॉन्सेप्ट से, ये बहुत इंपॉर्टेंट फंड है, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर पीएसयू के में भी पूछा जा चुका है और आगे भी आ सकता है, रिपीट होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। पूरा फंडा ध्यान रखिएगा इसका, गेट में भी आ जाते हैं, पीएसयू में भी आ जाते हैं। ये वाला भी बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है फॉर योर अपकमिंग पीएसयू एग्जाम्स, एक्सपेक्टेड टाइप ही है, चलिए जरूर ट्राई कीजिएगा। आई होप यू हैव ऑलरेडी डन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, प्योर एप्लीकेशन ऑफ कुशबैक इक्वेशन। ये जब आप कुशबैक इक्वेशन लगाते हो तो यहां पे 1 क्यों लिखते हो, क्योंकि यहां पे एक लिंक हम फिक्स करते हैं, लेकिन यहां पे हमारा जो 2 लिंक सिस्टम है ये वाला ओपन चेन है। तो जब भी आपका ओपन चेन टाइप सिस्टम होगा जिसमें कोई भी फिक्स लिंक नहीं होगा तो ये 1 नहीं लिखेंगे, यहां पे हम इसको मॉडिफाई कर लेंगे कुशबैक इक्वेशन को, ये हो जाएगा 3L-2J, ये वाला लगाना है, ध्यान रखना है। सभी लोगों का आंसर आ गया बी, कुछ लोग बी बता, नहीं नहीं बी वाले गलत हैं दोस्तों, जिनका भी बी आ रहा है वो गलत है, 3L-2J वाले अब सही आंसर आ पाएगा, ग्रेट। हाँ तो नंबर ऑफ लिंक हमारा, ये वाला लिंक 1 है, ये वाला लिंक हमारा 2 है, तो देर आर 2 लिंक्स, बाइनरी ज्वाइंट केवल एक है, देखो एक ही टर्निंग पेयर है ना, देर इज ओनली 1 जॉइंट, तो 3 × 2 - 2, तो आंसर हमारा होगा 4। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम इसके 4 पॉसिबल है, ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर होने वाला है दैट इज सी।
चार वाले अभी सही आया, ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो मुझे लग रहा है किसी को भी अभी कोई दिक्कत नहीं है, एवरी वन इज परफेक्टली फाइन, अमेजिंग। नेक्स्ट प्रॉब्लम कर लेते हैं, चलेगा। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखिए आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं थ्योरी ऑफ मशीन्स के, वी आर डिस्कसिंग दोज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जिनके हाई चांसेस हैं रिपीट होने के, या जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जिनसे आपका रिविजन भी हो जाएगा। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइएगा। जो भी फ्रेंड्स लाइव देख रहे हैं ना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए, वी आर डेली लाइव एट 7 PM, और कल आपका मॉर्निंग में दोस्तों आपका टेस्ट होने वाला है 11 AM पे, राइट। HPCL HAL का यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो स्पेशल क्लास में टेस्ट भी होता है आपका। 33 लोग लाइव है, अभी लाइक केवल 18 हुए हैं, तो सभी लोग लाइक पहुंचा दीजिएगा दोस्तों 33 तक। सारे इंपॉर्टेंट MCQ रिवाइज करवा देने वाला हूँ थ्योरी ऑफ मशीन्स के आपको, राइट। दैट सेशन वुड बी वेरी हेल्पफुल, कंप्लीट अटेंड कीजिएगा। चलिएगा, ग्रेट। तो जल्दी से लाइक पहुंचा दीजिएगा। चलिए, ई वाले सभी को पता है टॉगल पोजीशन का जो यहाँ पे कंडीशन हमारा होता है कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ टॉगल पोजीशन, वो हम देखते हैं। तो 4 बार मैकेनिज्म में टॉगल पोजीशन पे हमारा जो होगा आउटपुट लिंक का जो एंगुलर वेलोसिटी होगा दैट विल बी जीरो, आउटपुट लिंक हमारा स्टेशनरी हो जाएगा। अब मैकेनिकल एडवांटेज आपको पता ही है, देखो क्या होता है, मैकेनिकल एडवांटेज इज योर आउटपुट अपॉन लोड अपॉन एफर्ट, और जब आप एफिशिएंसी निकालोगे तो दैट इज पावर आउटपुट अपॉन पावर इनपुट, तो दैट इज फोर्स आउटपुट वेलोसिटी आउटपुट अपॉन फोर्स इनपुट इनटू वेलोसिटी इनपुट, या फिर इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो टॉर्क आउटपुट इनटू ओमेगा आउटपुट डिवाइड बाय टॉर्क इनपुट इनटू ओमेगा इनपुट। तो यहां से आपको मैकेनिकल एडवांटेज पूछा था टॉगल पोजीशन के ऊपर, तो ये तो आपको पता ही है कि आपका फोर्स आउटपुट अपॉन इनपुट या फिर टॉर्क आउटपुट अपॉन टॉर्क इनपुट, ये क्या होगा, मैकेनिकल एडवांटेज होगा। तो इसको मैं लिख सकता हूं मैकेनिकल एडवांटेज मल्टीप्लाइड बाई ओमेगा आउटपुट अपॉन ओमेगा इनपुट। तो यहां से जब मेरा मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला लिखूंगा दैट इज एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा इनपुट अपॉन ओमेगा आउटपुट। देखिए कोच, यहां तो आपको डायरेक्ट पता है, लेकिन मैंने ये डिराइव इसलिए किया है ताकि आपको रिविजन हो जाए यहाँ पे। तो मुझे लग रहा है सभी का रिविजन हो गया, अगर यहाँ पे इसको जीरो डालोगे तो इन्फिनिटी आ जाएगा। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि यहां से भी आपके ऑब्जेक्टिव फ्रेम हो सकते हैं या न्यूमेरिकल फ्रेम हो सकते हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। टॉगल पोजीशन का मतलब ये होता है जब 4 बार मैकेनिज्म में आपका आउटपुट लिंक एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा, आउटपुट लिंक जब एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा तो उसको रेस्ट पे होना पड़ेगा ना। चलिए ग्रेट, तो दीज पोजिशन आर नॉन एज टॉगल पोजिशन, तो वहां पे मैकेनिकल एडवांटेज आपको मिलता है इन्फिनिटी। चलिए अगला प्रॉब्लम है आपका एक्सेलरेशन से रिगार्डिंग। जो हमारा लिंक OA है इसका लेंथ आपको गिवन है, दिस इज योर लिंक OA, इसका रेडियस आपका आर है, सेंटर आपका ओ है, और ये रोटेट कैसे कर रहा है, सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे। चलिए तो यहां पे मान लेता हूं कि इसके अबाउट ये रोटेट करेगा ऐसे ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी में, तो सभी को फंडा क्लियर है कि बोल रहा है रेडियल एक्सेलरेशन बता दो, तो रेडियल एक्सेलरेशन तो इधर सेंटर की तरफ आर ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, जब एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो टेंजेंशियल तो जीरो होगा ना इसका, ए टेंजेंशियल जीरो क्योंकि ओमेगा कांस्टेंट है, ओमेगा कांस्टेंट होगा तो अल्फा जीरो हो जाएगा, और आपको पता ही है कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है आर अल्फा, अल्फा इज जीरो सो एटी इज जीरो, तो यहाँ पे आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी।
डी वाले एब्सोल्युटली करेक्ट है। देखिए बाकी रेलिवेंट चीजें भी कवर हो गई आपकी, कि अल्फा का वैल्यू क्या होगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और अल्फा में क्या रिलेशन है, ये तो सभी को ही फंडा क्लियर है, राइट। बहुत ही आसान प्रॉब्लम था ये वाला, आई होप सभी को फंडा क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट हमारा आ चुका है क्लींस कंस्ट्रक्शन का फंडा। वन बाय वन सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर होने वाले हैं फॉर योर थ्योरी ऑफ मशीन्स। तो सबसे इंपॉर्टेंट है क्लींस कंस्ट्रक्शन का यूज कहां पे करते हैं और इसके लिए क्या कंडीशंस है, राइट। व्हाट आर द कंडीशंस टू यूज क्लींस कंस्ट्रक्शन। चलेगा, ग्रेट। तो जब भी सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म में हम यहां पे सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं क्लींस कंस्ट्रक्शन, तो वहां पे कॉन्सेप्ट क्या होता है ये देखिएगा। यहाँ पे हमारा क्रैंक है, ये हमारा कनेक्टिंग रॉड है, ये इस तरीके से यहाँ पे स्लाइडर वगैरह लगा होगा। तो यहाँ पे जब हम डिस्कस करते हैं क्लींस कंस्ट्रक्शन, तो जो एल्फा, ये हमारा क्रैंक है, राइट। इस क्रैंक का जो एंगुलर एक्सेलरेशन है, ये हमारा कनेक्टिंग रॉड है, दैट शुड बी जीरो। तो देन वी कैन अप्लाई ओवर क्लींस कंस्ट्रक्शन। तो सभी को ही फंडा क्लियर है। यहाँ पे जब हम वेलोसिटीज निकाल लेते हैं यहाँ पे इस तरीके से, इसको एक्सटेंड करवा के और इसको परपेंडिकुलर करवा के, तो ये जो हमारा जो नजर आता है ओ ए पी, दिस इज योर वेलोसिटी ट्रायंगल ना। इसी तरीके से हम एक्सेलरेशन क्वाड्रिलेटरल बनाते हैं, सभी को फंडा क्लियर है। तो क्लींस कंस्ट्रक्शन तभी लगेगा व्हेन योर क्रैंक हैज यूनिफॉर्म, नहीं, क्रैंक हैज यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी, ये सही है। चलिए, लेकिन एंगुलर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म नहीं होना चाहिए, ये भी गलत है, नॉन यूनिफॉर्म। चलिए आंसर होगा ए। अल्फा जीरो होना चाहिए ना, अल्फा जीरो होने के लिए यहाँ पे देखो यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी एंड एंगुलर एक्सेलरेशन, लेकिन अल्फा तो जीरो होना चाहिए ना, अल्फा क्रैंक शुड बी जीरो। चलेगा, फंडा सभी को क्लियर है, इसलिए हमारा आंसर ए होगा ना, क्योंकि इसमें इसने यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी तो सही बोला है लेकिन बोल दिया एंड एंगुलर एक्सेलरेशन, वो तो जीरो होना चाहिए ना, तो इसलिए डी गलत हो गया। द करेक्ट आंसर शुड बी ओवर ऑप्शन नंबर ए। सभी को फंडा क्लियर है ना, चलिए यदि फंडा क्लियर है लाइक रेट में थम्सअप की बारिश कीजिएगा। तो हमने पूरा डिस्कस ही कर लिया, चलिए तो इसको करेक्ट कर देते हैं, यहाँ पे ए आ जाएगा। चलिए अगला देख लेते हैं, हाँ दोनों एंगुलर होंगे ना, एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो होना चाहिए, एंगुलर वेलोसिटी यूनिफॉर्म होना चाहिए। यूनिफॉर्म का मतलब जीरो नहीं होता ना हमेशा, यूनिफॉर्म का मतलब टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, इसलिए गलत हो गया। तो स्टेटमेंट सही है, उसको हर केस में सही होना पड़ेगा, अदरवाइज किसी एक भी केस में हम उसे एलिमिनेट करके हटा सकते हैं। अच्छा, ये आपका डायग्राम गिवन है लेकिन वैल्यू सारा वही है, तो ये तो हमें अभी अभी किया है दोस्तों, इसको मैं हटा रहा हूं। आंसर अभी अभी मैंने बताया 2 रेडियन पर सेकेंड, जस्ट वी हैव डिस्कस्ड दिस प्रॉब्लम। चलिए अगला कर लेते हैं फिर। चलिए जो साइक्लॉइड, हम यहाँ पे इनवॉल्यूट प्रोफाइल यूज करते हैं और दूसरा हम प्रोफाइल यूज करते हैं साइक्लॉइडल। साइक्लॉइडल में हमें बेनिफिट ये है कि यहाँ पे जो इंटरफेरेंस का प्रॉब्लम है ना, दैट इज कंप्लीटली एब्सेंट, कोई समस्या नहीं है यहाँ पे इंटरफेरेंस का।
लेकिन इनका कॉस्ट आपको ज्यादा होगा, डिजाइन इनका मैन्युफैक्चरिंग डिफिकल्ट होगा, मैन्युफैक्चरिंग डिफिकल्ट होगा, इन्वोल्यूट। और दूसरा इनको दोस्तों इन्वोल्यूट का डेफिनेशन क्या होता है, साइक्लोइडल का डेफिनेशन क्या होता है, वो सब भी पता होना चाहिए। ये तो हो गया आंसर इसका, तो ए हो गया। साइक्लोइडल में आपका क्या होता है, साइक्लोइडल प्रोफाइल कब बनेगा, जब भी आपका ये स्फीयर है दैट इज रोलिंग ओवर योर फ्लैट सरफेस, जो आपका यहाँ पे कोई भी पॉइंट मैं ले लूँ इस स्फीयर के ऊपर, तो उसका जो ट्रेजेक्ट्री होगा, उसका जो ट्रेजेक्ट्री होगा दैट विल बी फॉलोइंग योर साइक्लोइडल प्रोफाइल। सो यू हैव टेकन अ पॉइंट ऑन द सर्कल विच इज रोलिंग ओवर अ फ्लैट सरफेस, और पॉइंट हमने कहा लिया सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल के ऊपर, कोई भी पॉइंट ले लीजिएगा। तो जब भी मैं सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल के ऊपर कोई भी पॉइंट लूंगा और इट इज रोलिंग ओवर अ फ्लैट सरफेस, तो इसका जो प्रोफाइल होगा दैट विल बी साइक्लोइडल पाथ। सो दिस पॉइंट इज गोइंग टू फॉलो साइक्लोइडल पाथ। तो ये सभी को पता होना चाहिए। लोकस ऑफ पॉइंट ऑन स्ट्रेट लाइन दैट रोल्स ओवर, नहीं स्ट्रेट लाइन के ऊपर पॉइंट नहीं होगा अनुराग जी, पॉइंट सर्कल के ऊपर होगा, सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल पे होगा। चलिए स्ट्रेट लाइन पे हुआ फिर इन्वोल्यूट बन जाएगा। हाँ आपने इन्वोल्यूट का बताया, बिल्कुल सही है, ग्रेट, इन्वोल्यूट का आपने सही बताया। अगला देख लेते हैं, देखिएगा यहाँ पे वी आर हैविंग एस पर गियर्स, एक में 40 टीथ है, दूसरे में 120 टीथ है। ले 1 मिनट सफिशियंट है इसमें, टाइम कम पड़ सकता है, टाइम बढ़ा देंगे, लेकिन आप सोल्व जरूर कीजिएगा। टी ए 40 है, टी बी आपका 120 है। पिनियन आपका रोटेट कर रहा है, पिनियन छोटा होगा ना तो पिनियन का साइज कम होगा, तो इसके नंबर ऑफ टीथ कम होंगे। सो एन ए आपको 1200 गिवन है। चलिए और पिनियन का जो टॉर्क है वो अभी आपको गिवन है, टाउ ए दैट इज 20, आपको बता देना है व्हाट इज टाउ बी। सिक्सटी बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। सभी को पता है कि देखिए जितना पावर आपको ट्रांसफर कराना है तो पावर कितना होगा, टॉर्क ऑफ ए इंटू ओमेगा ऑफ ए दैट शुड बी इक्वल टू टॉर्क ऑफ बी इंटू ओमेगा ऑफ बी, क्योंकि पावर तो उतना ही ट्रांसफर कराओगे ना, जो पिनियन है वो आपका गियर को पावर देगा। अब आपको यहाँ पे टॉर्क बाई बी पूछा है, तो टॉर्क ऑफ ए इंटू ओमेगा ए अपॉन ओमेगा बी दैट इज द टॉर्क बाई बी, लेकिन ओमेगा ए बाई ओमेगा बी नहीं गिवन है आपको, आपको नंबर ऑफ टीथ पता है, दैट विल बी इक्वल्स टू वट, इसको लिखोगे तो दैट विल बी टॉर्क ऑफ ए इंटू टी बी अपॉन टी ए, क्योंकि ओमेगा और टिथ में ऐसा रिलेशन आप पढ़ते हो ना कि एन ए बाई एन बी दैट विल बी टी बी बाई टी ए, ये तो सभी को ही क्लियर है, नंबर ऑफ टिथ में और आपका आरपीएम में रिवर्स रिलेशन होगा। तो आप लिख दो ए का जो टॉर्क है वो आपका 20 है, क्योंकि पिनियन का टॉर्क आपको 20 दे रखा था, बी मतलब गियर पे हमारे टिथ है 120 अपॉन 40, तो यहां से आ गया ना 60। चलिएगा ग्रेट, हाँ, फंडा सभी को क्लियर हो चुका है। अगला देख लेते हैं, बहुत बढ़िया। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, चलिए ये वाला केस दे रखा है कि यू आर हैविंग टू गियर्स, ये जो व्हील है इसका आरपीएम आपको गिवन है 300 और इसके नंबर ऑफ टीथ आपको गिवन है, इसका आरपीएम ज्यादा होगा क्योंकि ये छोटा साइज है,
इसके नंबर ऑफ टीथ आपको बता देने हैं। अभी अभी हमने अप्लाई किया, तो बच्चा टाइप क्वेश्चन है ये, तो प्रीवियस क्वेश्चन का ही एक पार्ट है ये, तो हम ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। मतलब नंबर ऑफ टीथ ऑन पिनियन डिवाइड बाय नंबर ऑफ टीथ ऑन व्हील, दैट विल बी इक्वल टू व्हाट, आरपीएम ऑफ व्हील अपॉन आरपीएम ऑफ पिनियन। बस आ गया, आंसर आ चुका है। पूछा है नंबर ऑफ टीथ ऑन पिनियन बता दीजिएगा, टीपी पर पूछा है। व्हील के ऊपर व्हील का आरपीएम कितना है? 300। व्हील के ऊपर टीथ कितने हैं? दैट इज योर 90। चलिए पिनियन का आरपीएम दस, तो जैसे ही आप डिवाइड करेंगे आपका आंसर आ जाएगा बी। तो आसान प्रॉब्लम था ना ये, तो हम पिछले क्वेश्चन का एक बच्चा टाइप थे तो। चलिए ये भी आसान प्रॉब्लम है, फॉर्मूला बेस है, सभी लोग जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। जो भी फ्रेंड्स लाइव देख रहे हैं ना दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। सारा थ्योरी ऑफ मशीन्स का क्विक रिवीजन आपका होने वाला है यहाँ पे। चलिए तो सभी को फंडा क्लियर है यहाँ पे। जब भी हम सर्कुलर पिच कैलकुलेट करेंगे, मॉड्यूल आपको गिवन है, तो सर्कुलर पिच क्या होता है? पाई इनटू मॉड्यूल होता है ना भाई। मॉड्यूल आपका होता है दैट इज योर डी बाई टी, राइट? ये सभी को पता है। डी आपका होगा पिच सर्कल डायमीटर, टी होगा नंबर ऑफ टीथ, और जो आपका सर्कुलर पिच हो जाएगा दैट इज पाई इंटू मॉड्यूल, राइट? अब पाई का फंडा आपको पता है 3.14, मॉड्यूल का आपको वैल्यू गिवन है दैट इज 4 mm, मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा आंसर आ जाएगा डी। कुछ भी नहीं है इसमें, तो फॉर्मूला लगाना था, दो फॉर्मूले मैंने रिवाइज हुए आपके यहाँ पे। चलिए चलिए अगला आपका गियर से रिलेटेड है। देखिए हमने जो क्वेश्चंस किए हैं अभी वो आपके बेसिक मैकेनिज्म से हम कर चुके हैं, जो भी पीएसयू में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने डिग्री ऑफ फ्रीडम वगैरह निकाला पहले, फिर हमने गियर्स वगैरह के देखिए क्वेश्चंस कर रहे हैं अभी। उससे पहले हमने यहाँ पे जो क्वेश्चंस किए वो क्लिंच कंस्ट्रक्शन, वेलोसिटी ट्रायंगल, उनके भी क्वेश्चंस किए, आई सेंटर मेथड का क्वेश्चन किया। तो ऑलमोस्ट जो भी टॉपिक्स के क्वेश्चन पीएसयू में पहले पूछे जा चुके हैं वो सब कवर कर रहे हैं टॉपिक वाइज। चलिए सभी को फंडा क्लियर है। देखिए हेरिंग बोन गियर्स जो हमारा यहाँ पे, जनरली देर इज अ प्रॉब्लम ऑफ एक्सियल थ्रस्ट ना, एक्सियल थ्रस्ट को अवॉइड करने के लिए हम यहाँ पे वी आर गोइंग टू यूज विस टाइप ऑफ गियर्स, दैट इज योर हेरिंग बोन गियर्स। चलिए तो ये आपस में कैंसिल आउट कर देंगे ना आपके एक्सियल थ्रस्ट को। तो इसमें क्या होता है, एक तरफ लेफ्ट हैंडेड, एक तरफ आपका लेफ्ट हैंड कट होता है, एक तरफ राइट हैंडेड कट गियर्स होते हैं। तो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड वाले जो एक्सियल फोर्सेस है वो आपका आपस में कैंसिल आउट कर देंगे। चलिए ये वाला भी अच्छा प्रॉब्लम है। लेकिन इसमें सभी को टेबल जरूर बनाना है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे, बता रहा हूँ। जरूर टेबल बनाना, जल्दबाजी में गलत हो जाएगा अदरवाइज। चलिए नंबर ऑफ टीथ सभी के पता है, इसके 40 है, इसके 20 है। चलिए चलिए मैंने टेबल बना दिया, आई होप आप समझ गए होंगे क्या चल रहा है यहाँ पे। तो आपको आर्म का आरपीएम पूछा है यहाँ पे, और ए देखो यहाँ पे ये फिक्स किया हुआ है इसने, और बी का 150 बताया हुआ है।
ए जब फिक्स है तो एक्स प्लस वाई 150 हो, वन एक्स प्लस वाई 0 हो जाएगा, और बी जो है वो 150 है तो ये वाला वैल्यू 150 है, तो यहां से एक्स का वैल्यू माइनस वाई आ गया, और ये वाला वैल्यू 150 डालता हूँ यहाँ पे मैं, माइनस एक्स बाई टू प्लस वाई इज 150, और एक्स की जगह मैं माइनस वाई सब्स्टिट्यूट कर दूं यहाँ पे, तो मेरे पास आ जाएगा 3y/2, दिस इज इक्वल टू 150, सो वाई का वैल्यू 100 आ गया ना, करेक्ट आंसर हो जाएगा दैट इज सी। चलिए 100 सभी लोगों का करेक्ट है, बहुत बढ़िया, बहुत जल्दी लोगों ने आंसर कर दिया है, अमेजिंग। तो टेबल बना लेना है सभी को, टिथ लिख लेना है, आरपीएम लिख लेना है, जो भी कंडीशन है फिर उनको अप्लाई करके आपका आंसर आ जाएगा। हमने बहुत जल्दी सॉल्व भी कर लिया, आई होप सभी लोग समझ गए। जिसको भी क्वेरी है वो आप लोग पूछ सकते हो, आई हैव एक्सप्लेन्ड इट क्लियरली। फिर भी समझ नहीं आया तो आप लोग पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, जो भी लोग लाइव देख रहे हैं, अभी 32 लोग लाइव हैं लेकिन लाइक अभी 32 नहीं पहुंचे हैं। चलिए अभी 26 पर हम अटके हुए हैं, चलिए जल्दी से 32 तक बढ़ाइए इनको, जो भी लोग लाइक नहीं किया। चलिए लॉ ऑफ गियरिंग आपका कब सेटिस्फाई होता है, ये तो बहुत ही बेसिक इक्वेशन है। सो लॉ ऑफ गियरिंग यू आर गोइंग टू सेटिस्फाई इफ योअर कॉमन टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट इज पासिंग थ्रू द पिच पॉइंट, राइट। तो जब भी दो मेटिंग गियर्स होते हैं तो मेटिंग गियर्स के में आपस में कॉमन टेंजेंट ड्रॉ करोगे, और पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे जब कॉमन टेंजेंट आप ड्रॉ करोगे दैट मस्ट पासिस थ्रू द पिच पॉइंट, दैट इज योर लॉ ऑफ गियरिंग। सभी लोग इसको जानते हैं, सॉरी कॉमन नॉर्मल आएगा ना, कुछ लोग नॉर्मल बता रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका, दैट इज योर ऑप्शन नंबर सी। कॉमन टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट मस्ट पास थ्रू द पिच पॉइंट, राइट। चलिए अगला वाला प्रॉब्लम कीजिएगा सॉल्व। वन मिनट, ओके ओके ओके, इसका आंसर सही कर देते हैं एक बार। इसका जो आंसर आएगा दैट विल बी ऑप्शन नंबर बी, एंड इट विल बी योवर कॉमन नॉर्मल जो होगा एट योवर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट दैट इज गोइंग टू पास थ्रू द पिच पॉइंट, राइट। सो जो दैट इज योवर लॉ ऑफ गियरिंग, सो करेक्ट ऑप्शन जो होने वाला है दैट इज ऑप्शन नंबर बी, सॉरी। चलिए सभी को फंडा क्लियर है, अगले वाला सॉल्व करिएगा। चलेगा लास्ट क्वेश्चन का जो आंसर है दैट इज ऑप्शन नंबर बी, और ये जो ऑप्शन होने वाला है दैट इज योर दिस वन, राइट। कॉमन नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट मस्ट पास थ्रू द पिच पॉइंट, दिस इज योर करेक्ट ऑप्शन।
चलिए इस टाइप का हम ऑलरेडी कर भी चुके हैं। गियर ट्रेन में आपको नंबर ऑफ टीथ गिवन है 20-40 और आर्म आपका फिक्स है और एक आरपीएम गिवन है। तो सेम फंड आपको लगाना है यहाँ पे ए यहाँ पे बी। एक आरपीएम आप एक्स मान लो तो बी का कितना हो जाएगा, बी का हो जाएगा माइनस ऑफ एक्स बाई टू। तो सेम आर्म का वाई ऐड कर दो इनमें। चलिए और बोला हुआ आर्म तो फिक्स है ना, तो फिक्स होता है तो वाई 0 हो जाएगा। और ए का आपको 100 है तो बी का कितना होगा, सीधा सीधा ये तो 0 है, इसका यदि 100 है तो इसका आपका 50 हो जाएगा, इसमें तो कुछ है ही नहीं। चलिएगा अगला देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए हाई स्पीड रिडक्शन रेशियो यूज हुआ है, तो जब भी हाई स्पीड रिडक्शन रेशियो यूज हो रहा होगा तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे, विच गियर वी विल बी यूजिंग इन केस ऑफ हाई स्पीड रिडक्शन रेशियो। चलिए सभी को फंडा क्लियर है, जो वॉर्म एंड वॉर्म व्हील होता है उसका जो एप्लीकेशन है दैट इज यूज एट योर हाई स्पीड रिडक्शन रेशियो। ऑप्शन सी इज एब्सोल्युटली करेक्ट। ग्रेट। चलिए अगला आपको यहाँ पे पूछा हुआ है व्हाट इज द कोएफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड, और आपको यहाँ पे वेरिएशंस गिवन है स्पीड में प्लस माइनस करके, मीन स्पीड से वेरिएशन कितना हो रहा है दैट इज गिवन टू यू। चलिए सभी का आंसर बी आ रहा है। देखिए कॉफिशियंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड का मतलब होता है यहाँ पे सी एस, और जो सी एस का जो वैल्यू हम डिफाइन करते हैं दैट इज हाउ मच एन मैक्स माइनस एन मिनिमम, ये इतना फ्लक्चुएशन हुआ किसके रेस्पेक्ट में, मीन के रेस्पेक्ट में। तो यहाँ पे जब एन मैक्स माइनस एन मिनिमम निकालोगे आप, सो आपका जो सी एस का वैल्यू जब भी प्लस माइनस 1 है तो ये आपका आने वाला है 0.02। आप वेरीफाई भी कर सकते हो, ये तो प्लस माइनस 1% है, आप यहां से एन मैक्स का वैल्यू निकाल लो, एन मिनिमम का वैल्यू निकाल लो। एन मैक्स क्या होगा, इससे 1% ज्यादा, एन मिनिमम क्या होगा, इससे 1% कम। चलिए ग्रेट। सो एन मैक्स आपका हो जाएगा 1.01 एन माइनस एन मिनिमम क्या हो जाएगा 0.99 एन डिवाइड बाई एन। तो जब आप यहां से कैलकुलेट करोगे यू विल बी गेटिंग 0.02, तो दैट इज नथिंग बट कॉफिशियंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड, तो बी आ जाएगा। वैसे भी डबल कर दोगे तो आपका सीधा सीधा आंसर आ ही जाएगा वैसे। लेकिन ये जो अगला प्रॉब्लम है इसमें हल्का सा ट्विस्ट इन्होंने किया है, वो आपको पूछ बताने कौन सा सही होगा। फंडा वही है जो हमने अभी अभी देखा, कॉफिशियंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड वाला फॉर्मूला वही लगाना है, लेकिन वेरिएबल चेंज हो गया। चलिए ये वाला होता है, अब मुझे बताइए ये जो मीन होता है इसको मैं क्या लिख सकता हूं। ये जो मीन होता है आई कैन राइट डाउन मीन एज, देखो एन सी एफ का फॉर्मूला मैं दोबारा लिख रहा हूं यहाँ पे, और मीन को मैं लिख सकता हूं एन मैक्स प्लस एन मिनिमम डिवाइड बाई टू, ऐसा लिख सकता हूं ना। जैसे ही मैं यहां पे लिखूंगा मुझे तो ओमेगा मैक्स बाई ओमेगा मिनिमम का रेशियो चाहिए ना,
ओमेगा मैक्स माइनस इस फॉर्मूले को मैं ऊपर लेके जाता हूँ और ओमेगा की टर्म्स में लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा सी एफ दिस इज इक्वल्स टू टू टाइम्स, देखो ओमेगा मैक्स माइनस ओमेगा मिनिमम ऊपर है और डिनोमिनेटर में हमारे पास है ओमेगा मैक्स प्लस ओमेगा मिनिमम। मुझे क्या करना है, मुझे यहां से ओमेगा मैक्स बाई ओमेगा मिनिमम का रेशियो चाहिए, तो मैं यहाँ पे ओमेगा मिनिमम कॉमन लेके कैंसिल करूंगा ना, सी एफ इक्वल्स टू टू इंटू ये वाला ओमेगा मैक्स बाई ओमेगा मिनिमम डिवाइड कर दूंगा माइनस वन अपॉन योर ओमेगा मैक्स डिवाइड बाई ओमेगा मिनिमम प्लस वन। तो ये हमारे पास है ओमेगा मैक्स बाई ओमेगा मिनिमम को कुछ भी मान लीजिएगा, के मान लीजिए आप यहाँ पे, इसको के मान लीजिए, इसको हटाना है ना, यही तो निकालना है अभी। चलिए जैसे ही आप इसको के अज्यूम कर लोगे तो होगा दैट विल बी टू इंटू के माइनस वन अपॉन के प्लस वन। अब ये के का वैल्यू बताना है आपको, के का वैल्यू आप निकाल सकते हो ना अभी। तो जो आपका आंसर आने वाला है ऑफ दिस वैल्यू ऑफ के, आप इसको सॉल्व करेंगे यू विल बी गेटिंग ऑप्शन नंबर डी। चलिए यहां से आपका ये आ जाएगा, इतना तो आप कर सकते हो, बहुत बेसिक सॉल्व करना है, रेशियो आपको सॉल्व करना है, ग्रेट। सभी का ही आंसर आ गया वैसे, डी हर्षित का भी आ गया, अनुराग, राजेश, ग्रेट। तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगना था, मैंने पूरा पूरा समझा दिया आपको, बस डेटा इधर से उधर किया है, वैल्यूज घुमा रहा है, यू कैन सॉल्व। यस, जय मौर्या का भी आंसर आ गया, ग्रेट, सभी का ही आ गया, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम में आपके पास यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है, फ्लाई व्हील का कितना होगा, सारा डेटा दे रखा है, कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी इस टाइप का डिस्कस कर चुके हैं। आपको काइनेटिक एनर्जी में चेंज गिवन है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा है, तो ये तो सभी को पता है ना, काइनेटिक एनर्जी में चेंज कितना होगा यहाँ पे, जब इंजन का आरपीएम इससे डिक्रीज होके इतना हो गया है, इफ द आरपीएम डिक्रीजेस फ्रॉम 210 टू 190, हाउ मच इज द डिक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी, हाफ आई ओमेगा टू स्क्वायर माइनस ओमेगा वन स्क्वायर, ऐसे निकाल लोगे ना। अब यहाँ पे जो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर है, इसको ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी करके सॉल्व करेंगे, राइट। जब आप ए प्लस बी कर दोगे तो यहाँ पे 400 हो जाएगा, ए माइनस बी कर दोगे तो यहाँ पे 20 हो जाएगा, आई का वैल्यू आ रहा है 0.1, राइट। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए ग्रेट, राजू, अनुराग, आशुतोष, विवेक, राजेश, बहुत बढ़िया, मोहित, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर सही है, ग्रेट। चलिए अगला सॉल्व कर दीजिए, बेसिक ये मैकेनिक्स ओरिएंटेड ही क्वेश्चन है, वैसे टॉपिक आपका यहाँ पे टॉम में फ्लाईव्हील वाला है। देखिए ये जो सेशन होता है शुभम जी, ये डेली आपका 7 PM पे होता है, राइट।
डेली 7 PM से 1 hour टू 1 hour 30 minute के आसपास तक चलता है. तो अभी ये आपका 5 to 10 minutes और चल सकता है. चलिए अभी 2-3 question हमारे और बाकी हैं. अभी we will be winding up after that. तो फ्लाईव्हील में आपका मास इज गिवन टू यू, रेडियस ऑफ जायरेशन इज गिवन टू यू, आरपीएम इज गिवन टू यू. तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी कल ही मैकेनिक्स में हमने डिस्कस कर लिया कॉन्सेप्ट क्या होता है. ये हमारा होता है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर. आई क्या होता है, दैट इज एम के स्क्वायर. कल मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं. तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो हाफ आई का वैल्यू यहाँ पे मास है 100 kg, रेडियस ऑफ जायरेशन है यहाँ पे 10 cm, तो दैट इज योर 0.1. ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, दैट विल बी 10 स्क्वायर. सभी लोग ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, सी आ जाएगा. चलिए सभी का पंडक ले रहे हैं. देखिए हार्डनेल गवर्नर में यहाँ पे आपका ये स्प्रिंग लॉडेड गवर्नर होता है. तो यदि ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि इसका ये आपका डेड वेट लॉडेड गवर्नर होता है या स्प्रिंग लॉडेड गवर्नर होता है इस टाइप से. तो यहाँ पे डेड वेट का कॉन्सेप्ट नहीं होता, स्प्रिंग से आप लोड लगाएंगे. चलिएगा स्प्रिंग को आप कंप्रेस करके रखेंगे ऑलरेडी, तो उससे आपको रिएक्शन मिलता रहेगा. अब जो यहाँ पे जब स्प्रिंग का स्टिफनेस का जो वैल्यू है आप हाई रखेंगे तो जो इलांगेशन होगा स्प्रिंग में वो कम होगा ना. तो जब आप स्टिफनेस हाई कर दोगे तो उससे ऑब्वियसली जो सेंसिटिविटी पे इफेक्ट आएगा, देन सेंसिटिविटी विल बी लो. और दूसरा आपका स्टिफनेस का फॉर्मूला भी ध्यान रखना है इस तरीके से, 2 × F2 − F1 / R2 − R1 × A/B² इस टाइप से. आप स्टिफनेस का फॉर्मूला भी डायरेक्ट पूछ लेते हैं PSU एग्जाम्स में. हार्टनेल गवर्नर में स्टिफनेस का फॉर्मूला बता दीजिएगा. जब भी हम यहाँ पे स्प्रिंग हाई स्टिफनेस का यूज करेंगे वो लेस सेंसिटिव हो जाएगा. सो करेक्ट आंसर विल बी ए. तो देखिए आज जो हमने डिस्कशन किया है, हमने फ्लाईव्हील के क्वेश्चंस कर लिए हैं. ये वाले क्वेश्चन हमने देखिए सारे कुछ गवर्नर वाले, ये कोएफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड वाला सारा कवर किया है. गियर्स के हमने क्वेश्चन किए, ये वाला गियर ट्रेन के देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाले, जिसमें टेबल भी आपको बनाना पड़ रहा था, तो वो भी कॉन्सेप्ट हमारा रिवीजन हो गया. इसके अलावा ये हमारा लॉ ऑफ गियरिंग का इंपॉर्टेंट डेफिनेशन ये याद रखना है कि कॉमन नॉर्मल जो होगा पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे पिच पॉइंट से पास होना चाहिए, दैट इज लॉ ऑफ गियरिंग. यहाँ पे आपका देखिए बेसिक प्रॉब्लम था गियर ट्रेन का, ये वाले देखिए गियर ट्रेन की प्रॉब्लम किए. तो गियर्स के बेसिक क्वेश्चंस भी किए. इसके अलावा देखिए यहाँ पे जो बेसिक चीजें हमने जो डिस्कशन की हैं, दैट इज रिगार्डिंग योर क्लिंच कंस्ट्रक्शन, मतलब जो हमारा जो टॉपिक था एक्सेलरेशन एनालिसिस वाला, वो भी हमने हल्का हल्का टच किया है. और कल आपका टेस्ट जो होने वाला है उसका आपको ग्रुप में जो आपको लिंक मिलेगा वहां पे मैं मेंशन कर दूंगा टॉपिक ऑफ द टेस्ट. राइट, आई विल मेंशन द टेस्ट टॉपिक इन द लिंक. चलिए तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. अभी देखिए आज के लिए जो हमारा सेशन है वो इतना ही है. अभी कल जो 7 PM वाला सेशन रहने वाला है उसमें तो जो हम डिस्कस करेंगे दैट विल बी ओवर थ्योरी ऑफ मशीन्स. चलिए तो कल 7 PM वाले में टॉमी रिवीजन होगा, लेकिन जो मॉर्निंग में जो आपका 11 AM वाला जो सेशन होता है उसमें आपका HPCL, HAL और अपकमिंग PSU एग्जाम्स के लिए टेस्ट होने वाला है. चलिए टॉपिक आपको मेंशन कर दूंगा मैं कहाँ पे, टेस्ट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में. तो वो कहाँ पे टेस्ट का लिंक कहाँ पे मिलेगा आपको, लीड गेट टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगा. और जो आशीष कौशिक अन अकाडमी जो टेलीग्राम ग्रुप है यहाँ पे आपको टेस्ट का लिंक मिल जाएगा. राइट, तो यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो.
और इसके अलावा इसी सेशन का जो पीडीएफ है वो भी आपको सेम टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल हो जाएगा जस्ट आफ्टर द सेशन। चलिए, जो यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ पे ही हमारे डेली 7 PM वाले सेशंस यहीं पे होते हैं लीडगेट यूट्यूब चैनल पे। और कंप्लीट टीम दोस्तों, लीडगेट टीम इज कवरिंग योर सिलेबस फॉर एचपीसीएल एचएएल। चलिए, सो ये जो चैनल है दिस इज योर कंप्लीटली डेडिकेटेड टुवर्ड्स योर अपकमिंग पीएसयू एग्जाम्स एचपीसीएल एंड योर एचएएल अपकमिंग पीएसयू एग्जाम्स। यू कैन शेयर दिस चैनल अमंग योर फ्रेंड्स, यू कैन सब्सक्राइब दिस चैनल and you can use this code while you enroll on Unacademy Plus plan. If you are planning to enroll on Plus, any of your friend is planning to enroll on Plus, you can message me on Unacademy app and stay safe and stay healthy. चलिए, मैं कॉलोनी में 20 लोगों, चलिए आप लोग बच के रहिएगा, चलिए take proper care, चलिए and stay away from, और आपको तो देखिए लॉकडाउन में यहाँ पे कुछ करना नहीं, ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, तो यहाँ पे जस्ट यू हैव टू अटेंड, आपको बस लैपटॉप के सामने बैठ जाना है, जस्ट यू हैव टू वॉच द सेशन। टेस्ट जो होगा वो भी प्रॉपर टेस्ट अटेंड कीजिएगा, वहां पे भी आपके 11 AM पे टेस्ट चल रहे हैं, तो आपको कोरोना वाला जो अभी सेकेंड वेव चल रहा है इससे बच के रहना है। आप जितना बच पाओगे सो दैट यू वुड नॉट गेट अफेक्टेड फ्रॉम द कोविड, बच के रहिएगा। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन। और बाकी यहाँ पे जो अनअकैडमी प्लस पे यदि आप इनरोल करना चाह रहे हो तो यू कैन यूज दिस कोड, यू कैन मैसेज मी ऑन टेलीग्राम इफ यू आर प्लानिंग टू इनरोल ऑन अनअकैडमी प्लस, राइट। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन, थैंक्स अ लॉट।